क्वेश्चन है व्हाट इज द नॉर्मल टेम्परेचर ऑफ ए लेबोरेटरी रेफ्रिजरेटर। यानी कि एक नॉर्मल रेफ्रिजरेटर जो लैब होता है उसमें जो रेफ्रिजरेटर होता है उसका नॉर्मल टेम्परेचर कितना होना चाहिए रीजन हमको रखने के लिए। पहला है -4 डिग्री सेल्सियस, 0 डिग्री सेल्सियस, 3 डिग्री सेल्सियस, 20 डिग्री सेल्सियस या 37 डिग्री सेल्सियस। तो जो एक नॉर्मल लैब में जो एक रेफ्रिजरेटर का जो नॉर्मल टेम्परेचर होना चाहिए वो दोस्तों 3 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। एक्चुअली 2 to 8 होता है लेकिन मिनिमम 3 डिग्री सेल्सियस होना ही चाहिए। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। 3 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होना चाहिए एक लेबोरेटरी में जो कि नॉर्मल होता है।